بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد. ناظرين الكرام، سورة الشعراء آیت نمبر 160 چل رہی ہے. مختصر انبیاء اور ان کی امتوں کا ذکر چل رہا ہے. آج ہے قوم لوط کے تعلق سے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قدبت قوم لوط المرسلین اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون ونجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وعمترنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قوم لوط نے بھی لوط علیہ السلام کو جھٹلائی اور ان کو مختلف الزامات لگا کر استکبار کیا اور کفر کیا اور شرک اور کفر پر جو ہے نا جمے رہے. اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون جب ان کے بھائی لوط علیہ السلام نے ان کو کہا کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں؟ اللہ سے کیوں نہیں ڈرتے؟ اللہ تعالیٰ کا تقویٰ کیوں نہیں اختیار کرتے؟ انی لکم رسول امین میں تمہارے لیے امانت دار رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. فتقوا اللہ واطیعون اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین اور فرمایا آپ نے اور ہر نبی اور ہر رسول نے اپنی امت کو فرمایا کہ میں تم سے کوئی اجر کوئی جو ہے جزا اور کوئی بدلہ نہیں چاہتا. ان اجری الا علی رب العالمین میرا بدلہ میرا اجر اور میرا جزا اور میرا ثواب تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. اتعتون الذکران من العالمین ہر قوم کی ایک خاص برائی رہتی تھی اس کو پکڑتے تھے وہ لوگ جیسا کہ قوم فرعون جادو وغیرہ میں تھے اور مختلف اقوام مختلف بڑی بڑی جو ہے نا گناہوں میں اور کبائر میں مبتلا تھے. تو قوم لوط جو تھی وہ اللہ تعالیٰ جو انسانیت کا نظام بنایا ہے کہ خواتین کے ساتھ عورتوں کے ساتھ جو ہے نا یعنی جائز طریقے سے اپنے ازدواجی ضروریات پورے کریں لیکن یہ لوگ مردوں کے پاس جاتے تھے چھوٹے بچوں کے پاس. تو فرماتے ہیں اتاتون الذکران من العالمین کہ تم جہان کے جو بچے ہوتے ہیں چھوٹے بچے کیا ان سے زیادتی کرتے ہو اللہ تعالیٰ کے نظام کو جو ہے نا خلط ملط اور بگاڑتے ہو. وتذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم بل انتم قوم عادون اور تمہاری جن عورتوں کو اللہ نے تمہارے لیے جوڑ بنایا ہے ان کو چھوڑ دیتے ہو بلکہ تم ہو ہی حد سے گزر جانے والے. عادون کے معنی حد سے گزر جانے والے. قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين تو ان کا کیا جواب تھا؟ اے لوط اگر تم دعوت و تبلیغ سے دعوت توحید سے اور ہم کو اچھائیوں کا حکم کرنے اور برائیوں سے روکنے سے باز نہیں آئے تو ہم تم کو نکال دیں گے اپنے ملک سے. تمہارے مسکن جو تھا تمہارا جو رہنے کی جگہ ہے وہاں سے ہمارے جگہ سے نکال دیں گے ہم. لتكونن من المخرجين تو نکالنے کی بات جو ہو رہی ہے یہ آج کی بات نہیں ہے.
अम्बिया रसूल वगैरह तमाम के तमाम जो भी दावत तबलीग का तौहीद का काम करते थे उनको निकालने की धमकी देते थे, ना तो वो रसूलों को निकाल सके ना तो वो आज हमारे को निकाल सकेंगे यहाँ से। नौजवानों साथियों, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। अहम शय इंदना तौहीद, अहम शय इंदना अकीदा, अकीदत तौहीद को मजबूती से पकड़े रहो, अल्लाह ताला को राज़ी रखो। दुनिया की कोई ताकत तुम्हें यहाँ से निकाल नहीं सकती, एहतजाजों वगैरह से कोई होने वाला नहीं है। असल चीज़ है अल्लाह ताला की बात, अल्लाह ताला की तौहीद, अल्लाह ताला का जो है ना तक़वा अख्तियार करना, उसे मजबूती से थाम लो और उसको राज़ी कर लो। दुनिया की तमाम चीज़ें, तुम्हारी नेमतें तुम्हारी ख़दमों में पड़ी रहेंगी। तो उन्होंने कहा लतकूनन्ना मिनल मुखरजीन, हम तुमको तुम्हारे दयार से निकाल देंगे। जैसा कि कहते हैं कि NCR और जो है ना CNN वगैरह ये तमाम चीज़ लागू करके जो है ना हम तुम्हें निकाल देंगे, ना तो उन्हें निकाल सके ना तो ये हमें निकाल सकेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम अकीदे तौहीद को जो है ना मजबूती से पकड़े हैं और हम दावत का काम करते रहेंगे और जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह अपने कौम में लोगों को अच्छाई का हुक्म और बुराई से रोकते रहेंगे। काला इन्नी लिअमलिकुम मिनल खालीन, तो क्या फरमाया लूत ने, मैं तुम्हारा जो काम है उससे मैं बरी हूँ, उससे मैं जो है ना खाली हूँ, यानी मैं उससे मुबर्रा हूँ, उसका मैं जो है उससे मैं बेजार हूँ। आपने फरमाया मैं तुम्हारे काम से सख्त नाखुश हूँ। रब्बी नजीनी वहली मिम्मा यामलून, मेरे परवरदिगार ने मुझे और मेरे घराने को इस वबाल से बचा ले जो ये करते हैं। तो आज भी हमको दुआओं का सहारा लेना चाहिए, बातिल तागूत और ये मुतासिब लीडर्स जो है ना जो हमारे साथ जो है साजिशें करते हैं, तो हम अल्लाह ताला को जो है ना राजी कर लें और उससे दुआ मुनाजात को जो है लाजिम कर लें हमारे लिए। सुबह शाम अल्लाह ताला से दुआएं करते रहें और हम अपने आप को जो है ना तकवा से मुजय्यन करते रहें। आपने फरमाया मेरे घर वालों को इस वबाल से बचा लें, इस बुराई से बचा लें और इसके जो है ना असरात से बचा लें। खाल रबी नजीनी वहली मिम्मा यामलून फ़नत जीना हुआ अहल हुआ अजमैन, क्या जवाब दिया अल्लाह ताला, जब बंदा उसका डर उसे डर डरेगा उसका तकवा अख्तियार करेगा तो अल्लाह ताला उसे बचा लेगा। आज भी इंशाअल्लाह हमको अल्लाह ताला बचा लेगा। फ़नत जीना हुआ अहल हुआ अजमैन, हमने इसे और इसके मुतालिक उन सबको बचा लिया। इल्ला अजूज़न फिल गाबिरीन, बजूज एक बुढ़िया के वो पीछे रह जाने वालों में से हो गई। तो याद रखो नाजरीन, रिश्ता जो होता है ना, रिश्ता अकीदे का सबसे मजबूत और सबसे ताकतवर रिश्ता होता है। खून के रिश्ते और जो है ना सगाई के रिश्तेदारी के रिश्ते जो है ना ये बड़े खोखले होते हैं। अगर वो रिश्तेदार ये बेटा बेटी बीवी ये तमाम रिश्ते जो है ना अगर तौहीद से मुंसलिक रहे अगर, तो ये रिश्ते जो है ना और मजबूत होते जाते हैं। अगर तौहीद ही नहीं है अगर, तो रिश्ते जो है ना टूट जाते हैं और मोमिन को जो है ना कोई खौफ नहीं करना चाहिए। तो लूत अलैहिस्सलाम की अपनी सगी बीवी थी वो, लेकिन मुशरिकीन के साथ कुफार के साथ थी और जो है ना अल्लाह ताला उनको जो है जहन्नम में डाल दिया। इल्ला अजूज़न फिल गाबिरीन, कुरान में जिक्र कर रहा है अल्लाह ताला, हम उनकी बीवी को जो है ना उसको पकड़ लिए। नूह के लूत अलैहिस्सलाम के तमाम अहल को जो है ना बचा लिया हमने। तो अहल कौन है, वो अहल एक अकीदे वाले लोग हैं, जिसका एक अकीदा जिसको अकीदे तौहीद है वो है एक अकीदा, और अकीदे कुफ्र है वो है एक अलग कौम। तो मिल्लत वाहिदा जो है मिल्लत तौहीद है। फ़नत जीना हुआ अहल हुआ अजमईन इल्ला अजूज़न फिल गाबिरीन थुम्म दम्मरना लाखरीन, उसके बाद हमने उसके अलावा लूत अलैहिस्सलाम और उनके अहल के अलावा सबको दम्मर कर तदमीर कर दिया, उनको तबाह कर दिया। वाम तरना अलैहिम मतरा वसाअमतुल मुंदरीन, और हमने उन पर बारिश नाजिल की, पत्थरों की बारिश। तसव्वुर करो आप, जिंदा आदमी खड़ा है उसके ऊपर पत्थरों की बारिश हो रही है, होते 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 मार लगते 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 ज़मीन दफन हो जाएंगे, उसके बाद सर के ऊपर से पत्थर जाएंगे ख़त्म। तो उन पर पत्थरों का अजाब नाजिल कर रहा अल्लाह ताला, अल्लाह ताला हमारे हमें जो है ना हर किस्म के अजाब से हमको बचा ले यार। वसाअमतुल मुंदरीन इन नफी ज़ालिकल आया वमा काना अक्सरहुम मुमिनीन, बेशक ये जो है एक आयत है, एक निशानी है अल्लाह ताला का, ज़बरदस्त चैलेंज है। वमा काना अक्सरहुम मुमिनीन, और अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। अल्लाह ताला हर नबी के साथ
क्या हुआ, उनकी कौम ने क्या किया, उसके बाद अल्लाह ताला उनके साथ किस किस्म का जो है बर्ताव करके, किस किस्म का अज़ाब नाजिल करके उनको मार दिया। उसके बाद हमेशा अल्लाह ताला फरमाता है, तुम में से अक्सर नाशुक्र हैं, तुम में से अक्सर मोमिन नहीं हैं, तुम में से अक्सर मुशरिक हैं। तो याद रखो साथियों, नौजवानों, नाजरीन, जो है ना, हम अपने आप को हमेशा अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, दुआ करना चाहिए हमको कि ऐ अल्लाह हमको मोमिनीन, सालेहीन, महसिनीन में शामिल फरमा ले और जो है हमको कुफ्र और शिर्क से बचा ले। वइन्न रब्बकल हुवल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक तुम्हारा रब ज़बरदस्त और रहम वाला है, मोमिनीन के लिए रहम वाला है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमको कुरान पढ़ने की, समझने की, अमल करने की और सही दावत तबलीग करने की तौफीक अता फरमा। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।